Hello students, now we are going to study about the lenses. After completing the study about total internal reflection and optical fiber, we are moving towards lenses. Lens, what do you mean by the lens? Lens is a transparent optical device that is used for refraction of light. Generally, lenses are made by two surfaces. Out of the two, at least one should be curved. How many types of lenses do you know? Lenses may be of two types. These are broadly types of lenses. Lenses are broadly classified into two categories. First category is converging lens or convex lens. Converging because they converge light. ये अपने ऊपर पड़ने वाली लाइट को कन्वर्ज कर देते हैं, फोकस कर देते हैं एक पॉइंट की तरफ. दैट्स व्हाई दीज आर कॉल्ड कन्वर्जिंग लेंस एंड दीज आर आल्सो नोन एज कॉन्वेक्स लेंस. सेकंड टाइप ऑफ लेंसेज आर डाइवर्जिंग लेंस और कॉनकेव लेंस. व्हाई डाइवर्जिंग? बिकॉज दीज लेंस डाइवर्सिफाई द लाइट और इट स्कैटर द लाइट. ये एक पॉइंट से दूर कर देते हैं लाइट को, स्कैटर कर देते हैं. That's why these are called diverging lenses. Light को बाहर की तरफ भेज दे, diverge कर देते, फैला देते हैं. Convex lens. Convex lens are generally the lens which are thin at the edges and thick at the middle. Convex lenses are the lenses which are thin at the edges and thick in the middle. These lenses may be further classified into three categories, but one more important thing about the convex lenses: convex lens have positive focal length every time. Although we are yet to study about the focal length, but from class 10th you have learnt a basic about focal length. So focal length of every convex, whether it is mirror or whether it is lens, is always positive. ये आपके लिए एक note point है. Now how we can classify the convex lens? First type of convex lens are those which have both surface convex. These are called biconvex or double convex. Second type of convex lens are those which have one surface plane and other surface is convex. These are called plano convex. Third type of convex lens are those convex lens which have one surface convex and other surface concave. These are called concave or convex. Convex मतलब बाहर की तरफ उभरा हुआ, concave मतलब अंदर की तरफ दबा हुआ. इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल आप एक स्पून ले सकते हैं. स्पून की जिस साइड से आप खाते हैं वो concave होती है, but स्पून का जब उल्टा साइड आप देखते हैं तो वो convex होता है. तो convex मतलब बाहर की तरफ निकला हुआ, concave मतलब अंदर की तरफ दबा हुआ. Second type of lens we are going to study is concave lens. Concave lens are those lens which are thick at the edges and thin in the middle. These lenses are also classified into three categories. One more important thing again about the concave lenses: the focal length of concave lens is always negative. The word concave indicate negative focal length, whether it is mirror or whether it is a lens, but concave lens and concave mirror both have negative focal length. So first type of concave lens is biconcave or double concave lens. This lens has both the surface concave, dono surface andar ki taraf dabe hote hain, that's why it is called biconcave or double concave. Second type of concave lens is plano concave. One surface of the lens is plane and other surface is concave. So this is called plano concave. Third type of concave lens are called convexo concave. One surface is convex and other surface is concave. So aise lens ko hum convexo concave kehte hain. Ab in dono lenses mein confusion hota hai, convexo concave or concavo convex. Dono mein confusion hota hai. दोनों लेंस में एक सरफेस कॉनकेव होता है और एक कॉन्वेक्स होता है. तो हाउ शैल वी आइडेंटिफाई? तो दोनों लेंस में से जिस लेंस के एजेस पतले होंगे और मिडल से मोटा होगा वो कॉनकेव कॉन्वेक्स होगा. जिस लेंस के एजेस थिक
ठीक होंगे और बीच में से पतला होगा वो कॉन्वेक्स कॉनकेव होगा, तो ये आपको आइडेंटिफाई अपने आप से करना है, नो पॉइंट ऑफ कंफ्यूजन हियर। नाउ सम इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस अबाउट द लेंसेज, लेंसेज की कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हमें देखनी है। फर्स्ट डेफिनेशन आई एम गोइंग टू सी इज अपर्चर ऑफ ए लेंस, लेंस का अपर्चर। पहले मैं कॉन्वेक्स में देख लेता हूं, एल वन से एल टू तक मैंने लिया, तो एल वन से लेके एल टू तक जो है ये दिस इज कॉल्ड इफेक्टिव डायमीटर, लेंस का इफेक्टिव डायमीटर है। यहां पर भी मैं दिखा सकता हूं, दिस इज कॉल्ड इफेक्टिव डायमीटर ऑफ लेंस। तो इस एल वन से लेके एल टू तक का जो ये लेंथ है, इफेक्टिव डायमीटर, दैट वी कॉल अपर्चर ऑफ लेंस, यानी हम इसको कह सकते हैं इसकी वर्टिकल हाइट। सेकेंड कम्स द ऑप्टिकल एक्सिस, ऑप्टिकल एक्सिस इज द परपेंडिकुलर एक्सिस दैट जॉइंस द एजेस ऑफ लेंस और मिड पॉइंट ऑफ द एजेस। कॉन्वेक्स के केस में तो आपको एजेस मिल जाएंगे, बट यहां एजेस नहीं मिलेंगे, तो दोनों एजेस के मिड पॉइंट को जॉइन करने वाली लाइन को हम कहते हैं ऑप्टिकल एक्सिस। नाउ व्हाट अबाउट ऑप्टिकल सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर इज द मिड पॉइंट ऑफ द ऑप्टिकल एक्सिस और द पॉइंट फ्रॉम विच प्रिंसिपल एक्सिस पास। लेंस के अंदर से एक और एक्सिस होती है जिसको हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, ये प्रिंसिपल एक्सिस जिस पॉइंट से पास होती है उसको हम कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर। आफ्टर द डेफिनेशन ऑफ ऑप्टिकल एक्सिस लेट अस कवर फ्यू मोर डेफिनेशंस, बट बिफोर गोइंग टू दिस डेफिनेशंस लेट अस सी व्हाट हैपन इन द लेंसेज। आई हैव अज्यूम टू लेंसेज, कॉन्वेक्स लेंस एंड कॉनकेव लेंस, बोथ आई एम टेकिंग टेकन डबल, यानी डबल कॉन्वेक्स एंड डबल कॉनकेव। दिस फेस विच इज फेसिंग लाइट, जिधर से लाइट इंसिडेंट होगी दैट फेस इज कॉल्ड फर्स्ट फेस और द अदर फेस इज कॉल्ड सेकेंड फेस। फर्स्ट फेस का सेंटर ऑफ कर्वेचर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर, सेंटर ऑफ कर्वेचर इज दैट पॉइंट विच इज द सेंटर ऑफ आर्क ऑफ द फर्स्ट फेस। फर्स्ट फेस एक कर्व फेस है और ये कहीं ना कहीं किसी स्फेरिकल पार्ट को काट के बनाया गया, तो इसके सेंटर को मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी C1 कहता हूं, दिस इज प्रिंसिपल सेंटर ऑफ कर्वेचर। सेकेंड फेस का जो सेंटर है दैट वी कॉल सेकेंडरी सेंटर ऑफ कर्वेचर। डिस्टेंस फ्रॉम ऑप्टिकल एक्सिस टू सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ आइदर साइड इज कॉल्ड रेडियस ऑफ कर्वेचर। R1 इज कॉल्ड प्रिंसिपल रेडियस ऑफ कर्वेचर, R2 इज कॉल्ड सेकेंडरी रेडियस ऑफ कर्वेचर, क्योंकि एक लेंस में दोनों फेसेस मैंने कर्व लिए, अगर कोई एक फेस प्लेन होगा तो R बिकम्स इनफाइनाइट फॉर दैट फेस, तो उस फेस की जो R है वो इनफाइनाइट हो जाएगी। बाय नाउ आई एम स्टडिंग बोथ द लेंसेज बाय कॉन्वेक्स और बाय कॉनकेव। अब याद रखे साइन कन्वेंशन क्लास 10th में आपने पढ़ा था कि दोज डिस्टेंस विच आर इन फ्रंट ऑफ लेंस और मिरर यानी टूवर्ड्स द ऑब्जेक्ट आर टेकन नेगेटिव। सो ये R2 जब इस तरफ है इन फ्रंट ऑफ लेंस पड़ रहा है तो दिस इज कॉल्ड नेगेटिव डिस्टेंस। जो डिस्टेंस राइट साइड होती है यानी ऑन द अपोजिट साइड ऑफ ऑब्जेक्ट होती है उनको हम पॉजिटिव डिस्टेंस मानते, साइन कन्वेंशन आप पढ़ के आए क्लास 10th में। तो यहां ये जो R1 है दैट इज टेकन पॉजिटिव R1, कॉनकेव लेंस के केस में प्रिंसिपल रेडियस ऑफ कर्वेचर इज नेगेटिव बिकॉज इट लाइज इन फ्रंट ऑफ पहले फेस का जो कर्वेचर है वो इस तरफ आएगा, यहां से मैं इसको रख के आर्क लगाऊं और इस सेंटर से सेकेंड फेस का कर्वेचर डिसाइड होता है यानी सेकेंडरी रेडियस ऑफ कर्वेचर। इसके बाद हम बात करते हैं ऑप्टिकल सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर इज द पॉइंट विच लाइज ऑन द मिड पॉइंट ऑफ ऑप्टिकल एक्सिस और यू कैन से द पॉइंट विच इज द इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ ऑप्टिकल एक्सिस एंड प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ लेंस। लेंस की प्रिंसिपल एक्सिस और ऑप्टिकल एक्सिस के मिड पॉइंट को, इंटरसेक्शन पॉइंट को मैं ऑप्टिकल सेंटर कहता हूं, और किसी भी लेंस की मैक्सिमम जो इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स डिसाइड होंगी वो इसके ऑप्टिकल सेंटर से ही होंगी। एक और चीज यहां पर नोट रख करने वाली है कि ऑप्टिकल सेंटर इज द मिड पॉइंट ऑफ ऑप्टिकल एक्सिस बट नॉट द मिड पॉइंट ऑफ लेंस इटसेल्फ, क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर लेंस के बीचों बीच भी हो सकता है और ये लेंस के बाहर भी हो सकता है,
ये लेंस के एज पे भी हो सकता है। अगर मैं प्लेनो कॉनकेव या प्लेनो कॉन्वेक्स की बात करूं तो ऑप्टिकल सेंटर ऑन द एज या मैं कहूं ऑन द मिड पॉइंट ऑफ प्लेन फेस होगा, बट अगर मैं कॉन्वेक्स को कॉनकेव या कॉनकेव कॉन्वेक्स की बात करूं तो ऑप्टिकल सेंटर लाइज आउटसाइड द मटेरियल ऑफ लेंस। तो इट इज नॉट नेसेसरी दैट ऑप्टिकल सेंटर ऑफ ए लेंस इज लाइज नेसेसरीली इनसाइड द मटेरियल। नो, इट मे बी आउटसाइड और इट मे बी इनसाइड। इट इज नॉट द मिड पॉइंट एग्जैक्टली। ऑल्दो इन केस ऑफ इक्वी कॉन्वेक्स लेंस और इक्वी कॉनकेव लेंस, इक्वी का मतलब जब दोनों आर वन आर टू बराबर होंगे, दोनों प्रिंसिपल और सेकेंडरी रेडियाई ऑफ कर्वेचर इक्वल होंगी, उस केस में ऑप्टिकल सेंटर इज द मिड पॉइंट ऑफ लेंस। अदरवाइज इट मे बी इनसाइड, मे बी आउटसाइड, मे लाई ऑन द एज। ये डिपेंड करेगा कि लेंस किस तरह से बनाया गया है। इसके बाद हम बात करते हैं प्रिंसिपल फोकस की। लेंस के प्रिंसिपल फोकस को डिसाइड कर लेते हैं। व्हाट इज प्रिंसिपल फोकस? प्रिंसिपल फोकस इज अ पॉइंट दैट लाइज ऑन प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस पर पड़ने वाला वो पॉइंट फ्रॉम विच द रेज विच आर कमिंग पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस पास थ्रू और अपीयर टू पास थ्रू आफ्टर रिफ्रेक्शन। पास थ्रू यानी एक्चुअली पास होती है कॉन्वेक्स लेंस और अपीयर टू पास, पास नहीं होती लेकिन ऐसा महसूस होता है कि यहां से जा रही है कॉनकेव लेंस। तो यहां पर देख लेते हैं, मैंने कॉन्वेक्स लेंस लिया है, कॉन्वेक्स लेंस की ऑप्टिकल एक्सिस को मैंने खींचे और यहां इसकी प्रिंसिपल एक्सिस के साथ मैंने ऑप्टिकल सेंटर भी दिखाया। ऑप्टिकल सेंटर से जाने वाली रेज बिल्कुल सीधी चली जाती है। लेंस के ऊपर जो रेज आई विच आर कमिंग पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, ये थिन लेंसेज में जो हम रिफ्रेक्शन दिखाते हैं फ्रॉम द ऑप्टिकल एक्सिस दिखाएंगे, ये लेंस इन रेज को कन्वर्ज करता है क्योंकि ये कन्वर्जिंग लेंस है और इन रेज को कन्वर्ज करके ये एक तरफ बढ़ेगा तो नीचे वाली रे ऊपर, ऊपर वाली नीचे जाएगी और प्रिंसिपल एक्सिस के जिस पॉइंट पर ये इंटरसेक्ट करेगी दैट पॉइंट इज कॉल्ड प्रिंसिपल फोकस। यहां रियल इंटरसेक्शन हुआ, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड रियल फोकस। जब मैं कॉनकेव लेंस की बात करता हूं तो रेज कमिंग पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस व्हेन पास थ्रू द लेंस, तो लेंस हैज डाइवर्जिंग नेचर और इट डाइवर्जेस द रेज, ये रेज को बाहर की तरफ फैला देता है। तो दीज रेज आर नेवर अपीयर टू मीट इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन, कहीं भी आपस में मिलती नहीं महसूस होती। सो आई प्रोड्यूस दीज रेज बैक साइड एंड दीज अपीयर टू इंटरसेक्ट एट दिस पॉइंट, दिस इज कॉल्ड प्रिंसिपल फोकस। बट सिंस इट इज नॉट द एक्चुअल वन, इट इज कॉल्ड वर्चुअल फोकस। तो कॉन्वेक्स लेंस का प्रिंसिपल फोकस रियल फोकस होता है और कॉनकेव लेंस का प्रिंसिपल फोकस वर्चुअल फोकस होता है। द डिस्टेंस बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड द प्रिंसिपल फोकस इज कॉल्ड फोकल लेंथ एफ वन, दैट वी कॉल प्रिंसिपल फोकल लेंथ। कॉनकेव लेंस में यह डिस्टेंस नेगेटिव होती है, कॉन्वेक्स लेंस में यह डिस्टेंस पॉजिटिव होती है, क्योंकि द डिस्टेंस लाइंग इन द अपोजिट साइड ऑफ ऑब्जेक्ट आर पॉजिटिव, द डिस्टेंस विच आर लाइंग ऑन द साइड ऑफ ऑब्जेक्ट आर नेगेटिव। नाउ वी कम टू द सेकेंडरी फोकस ऑफ ए लेंस। किसी भी लेंस का सेकेंडरी फोकस इज दैट पॉइंट विच लाइज ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस फ्रॉम विच रेज कमिंग बिकम्स पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रेक्शन, यानी एक ऐसा पॉइंट जिससे आने वाली रेज आफ्टर रिफ्रेक्शन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चली जाए, सच ए पॉइंट ऑन प्रिंसिपल एक्सिस इज कॉल्ड सेकेंडरी फोकस। सेकेंडरी फोकस को हम एफ टू से डिनोट करते हैं। और अगर मैं कॉन्वेक्स लेंस की बात करूं तो ये इस तरफ है, यानी यहां इससे जाने वाली रे आफ्टर रिफ्रेक्शन पैरेलल हो जाएगी क्योंकि कन्वर्जिंग नेचर का है, रे सीधी जा रही थी इसको ये पैरेलल कर देता है। और जब मैं कॉनकेव लेंस की बात करता हूं तो इस लेंस की नेचर डाइवर्जिंग है, तो इस लेंस रेज को आते हुए बाहर की तरफ फैलाता है, डाइवर्ज करता है, ऐसा लग रहा है कि रे जानी चाहिए थी सेकेंडरी फोकस से बट इसने इसको पैरेलल कर दिया, तो जिस पॉइंट से रे गुजरने वाली थी उसको मैं सेकेंडरी फोकस कहता हूं। द डिस्टेंस बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड द सेकेंडरी फोकस इज कॉल्ड सेकेंडरी फोकल लेंथ और एफ टू से डिनोट करते हैं। कुछ बुक्स में हम प्रिंसिपल फोकल लेंथ को स्मॉल एफ
और सेकेंडरी फोकल लेंथ को एफ डैश से डिनोट करते हैं, तो ये आपके नोटेशन के ऊपर है, प्रिंसिपल फोकल लेंथ एफ वन से और सेकेंडरी फोकल लेंथ में एफ टू से डिनोट कर रहा हूं। यहां पर देखें, सेकेंडरी फोकल लेंथ इन कॉन्वेक्स लेंस इज लाइंग इन द डायरेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट, दैट्स व्हाई इट इज टेकन नेगेटिव, बट इन कॉनकेव लेंस दिस लाइज इन द अपोजिट डायरेक्शन ऑफ द ऑब्जेक्ट, हेंस इट इज टेकन पॉजिटिव। अब यहां से एक डिसीजन हो जाता है कि एक लेंस में दोनों तरह की फोकल लेंथ होती है, नेगेटिव भी और पॉजिटिव भी। कुछ मिनट पहले मैंने जब आपको कॉन्वेक्स और कॉनकेव लेंस पढ़ाए थे तो मैंने कहा था कि फोकल लेंथ ऑफ कॉन्वेक्स लेंस इज ऑलवेज पॉजिटिव एंड फोकल लेंथ ऑफ कॉनकेव लेंस इज ऑलवेज नेगेटिव, बट यहां से मुझे दिख रहा है कि एक लेंस में दोनों तरह की फोकल लेंथ है, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी। तो हाउ शैल आई डेयर टू कॉल इट पॉजिटिव और नेगेटिव? तो याद रखें, फोकल लेंथ ऑफ ए लेंस इज ऑलवेज ट्रीटेड इट्स प्रिंसिपल फोकल लेंथ। किसी भी लेंस की फोकल लेंथ उसकी प्रिंसिपल फोकल लेंथ होती है, सेकेंडरी फोकल लेंथ को हम कंसिडर नहीं करते। दैट्स व्हाई जो भी उसकी प्रिंसिपल फोकल लेंथ होगी वही उसकी फोकल लेंथ कही जाएगी। तो प्रिंसिपल फोकल लेंथ ऑफ कॉन्वेक्स लेंस इज ग्रेटर देन जीरो, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड पॉजिटिव, और कॉनकेव लेंस की फोकल लेंथ लेस देन जीरो होती है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड नेगेटिव। तो दिस इज ऑल अबाउट द डेफिनेशंस ऑफ लेंस, आई होप यू गॉट इट। Now you are able to apply these definitions in the practical uses. Now let us see the sign convention, Cartesian sign convention for spherical lenses. ये बहुत सिंपल सा है, पढ़ के आए हैं इसको एक बस क्विक रीजन के तौर पर ले। यहां पर मैंने दोनों लेंसेज को एक ही बाउंड्री में दिखाया है, सिंपल रेड से मैंने दिखाया है यहां पर कॉन्वेक्स लेंस और ब्लैक से मैंने दिखाया कॉनकेव लेंस, दोनों को एक साथ दिखाया है। यहां पर कुछ रूल्स है जिनको हम ध्यान देंगे। ये कहता है ऑल द हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस आर मेजर्ड फ्रॉम द ऑप्टिकल सेंटर ऑफ द लेंस, लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से सारी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मेजर होंगी। नंबर टू, द वर्टिकल डिस्टेंस आर मेजर्ड फ्रॉम द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ लेंस, लेंस की जो प्रिंसिपल एक्सिस से इससे ऊपर नीचे की जितनी भी डिस्टेंस है वर्टिकल डिस्टेंस सब यही से मेजर होंगी। नंबर थ्री, ये कहता है हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मेजर्ड इन द डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे आर टेकन पॉजिटिव एंड द वाइस वर्सा, यानी इस बात का मतलब है कि अगर मैं यहां देखूं तो ये मेरा इंसिडेंट रे, इस डायरेक्शन में जब मैं जाता हूं, सपोज एक ऑब्जेक्ट यहां पर पड़ा हो तो यहां से लेके यहां तक जब मैं मेजर करने जाऊंगा तो आई विल गो इन द डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे, तो ये डिस्टेंस विल बी पॉजिटिव। बट जब मैं इस तरफ की किसी ऑब्जेक्ट को मेजर करने आऊंगा तो ऑप्टिकल सेंटर से आई नीड टू कम इन द अपोजिट डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे, दैट्स व्हाई दिस डिस्टेंस विल बी टेकन नेगेटिव। तो ये कहता है कि ऑल द डिस्टेंस हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस विच आर मेजर्ड इन द डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे आर पॉजिटिव और वाइस वर्सा, और इन शॉर्ट हम कह लें कि जिधर ऑब्जेक्ट रखी है लेंस से उधर तक का सारा एरिया नेगेटिव हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस का है, और जिधर ऑब्जेक्ट नहीं रखी लेंस से उधर तक का सारा एरिया पॉजिटिव हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस का है। रूल नंबर फोर, All the vertical distance which are measured upside of the principal axis are taken positive. यानी यहां से ऊपर की सारे distance positive होंगी। अगर मैं इस object AB की बात करूं तो height of this object H will be taken positive. अगर मैं इस object PQ की बात करूं तो height of this object will be taken negative. क्योंकि ये principal axis से नीचे नापी जा रही है और ये principal axis से ऊपर। तो these were the sign convention जिनको हमें ध्यान रखना है। एट लास्ट वी कम टू द रूल्स ऑफ इमेज फॉर्मेशन बाय ए स्फेरिकल लेंस। एक स्फेरिकल लेंस कैसे इमेज बनाता है, इसके रूल्स क्या है उसको देख लेते हैं। सबसे पहले जो रूल नंबर वन है उसको मैंने फोर पे लिखा है, एटलीस्ट टू रेज मस्ट इंटरसेक्ट। ये पहला गोल्डन रूल है इमेज फॉर्मेशन का, कम से कम दो रे का इंटरसेक्शन होना चाहिए तभी इमेज बनेगी। जितनी ज्यादा रेज इंटरसेक्ट करेंगी इमेज की क्वालिटी उतनी बढ़िया होगी, पर इमेज बनाने के लिए भले वो लो क्वालिटी की हो बेसिक एलिमेंट्री इमेज हो, एटलीस्ट टू रेज मस्ट इंटरसेक्ट। नंबर वन रूल यहां पर इमेज फॉर्मेशन का है, एनी रे कमिंग पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस बिकम्स एनी रे कमिंग पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस गोज पास्ट द प्रिंसिपल फोकस।
आफ्टर रिफ्रैक्शन यहां पर देखते हैं एक रे जो पैरेलल आ रही है प्रिंसिपल एक्सिस के, ये आफ्टर रिफ्रैक्शन प्रिंसिपल फोकस से चली जाएगी, प्रिंसिपल फोकस से जाएगी। जब मैं इस लेंस की बात करता हूं तो जो रे पैरेलल आ रही थी प्रिंसिपल एक्सिस के वो गोज पास्ट प्रिंसिपल फोकस आफ्टर रिफ्रैक्शन, तो ये एक्चुअल में तो नहीं जाएगी बट एपियर टू पास। तो ये है पहला रूल, यानी कोई भी रे जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी वो प्रिंसिपल फोकस से जाएगी, या तो एक्चुअल में जाएगी या जाते हुए महसूस होगी, यानी उसका कनेक्शन प्रिंसिपल फोकस से होगा। रूल नंबर टू, एनी रे विच इज कमिंग थ्रू सेकेंडरी फोकस दैट बिकम्स पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन। लेट अस सी, इसका जो सेकेंडरी फोकस है यहां पर यह है, अगर मैं मान लू कि एक रे इस सेकेंडरी फोकस से आई तो क्या होगा इस रे का आफ्टर रिफ्रैक्शन, ये पैरेलल चली जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, तो रे कमिंग थ्रू सेकेंडरी फोकस गोज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। यहां पर देखता हूं एक रे यहां से आती है, ऐसा लग रहा है ये रे सेकेंडरी फोकस से जाएगी बट आफ्टर रिफ्रैक्शन इट गोज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। तो ये है हमारा रूल नंबर टू। रूल नंबर टू के हिसाब से एनी रे कमिंग थ्रू सेकेंडरी फोकस गोज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन। थर्ड रूल, एनी रे कमिंग थ्रू ऑप्टिकल सेंटर से आने वाली कोई भी रे गोज अनडेविएटेड, यानी बगैर मुड़े बगैर किसी डेविएशन के वो सीधी निकल जाएगी, यानी दिस इज द रे विच इज कमिंग थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर दैट गोज अनडेविएटेड। एक रे जो यहां से आ रही है दैट गोज अनडेविएटेड, तो कोई भी रे जो ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी वो विदाउट डेविएशन चली जाएगी। रूल नंबर फोर जो मैंने सबसे पहले डिस्कस किया था, एटलीस्ट टू रेज मस्ट इंटरसेक्ट टू फॉर्म द इमेज। तो दिस इज ऑल अबाउट द बेसिक्स ऑफ लेंसेज। नाउ वी विल सी द इमेज फॉर्मेशन बाय द लेंसेज। थैंक यू फॉर वॉचिंग।